मछली रखो ये अगले टाइम में हुआ आलू ये वाला एक छोटा बड़ा बड़ा क्या भाई ये कौन सा मॉडल है होंडा का? ये होंडा का 230 मॉडल है सर। और सीसी कितने हैं इसकी? ये 150 है। इसका क्या काम किया आपने? इसका ट्यूनिंग हाल की है। अच्छा। कितनी माइलेज देता है 1 लीटर में? ये 1 लीटर में देता है 40 के 40। ये देखो एलपीटी